Hello students, I am Ankita Nanavati and welcome to my channel. Today I am going to explain for class 9, that is lesson 11, If I Were You, written by Douglas James. First of all, I am giving you the introduction of the author. Douglas James is an American author and he is also activist as well as Christian theologian. He has received Passion in Paris Award. Right? Now about the lesson. This lesson basically what is it? If I Were You is a melodrama written by Douglas James in a very lucid, इंटरेस्टिंग एंड ह्यूमरस वे. ये जो पूरा प्ले है वो एक मेलोड्रामा है एंड विच हैज एन हैप्पी एंडिंग. राइट, एंडिंग उसकी बहुत ही हैप्पी है एंड ल्यूसिड, दैट इज वेरी क्लियर वे में लिखा हुआ है, ह्यूमरस है एंड इंटरेस्टिंग है. देयर आर ओनली 2 कैरेक्टर्स. इस लेसन में सिर्फ 2 ही कैरेक्टर है. फर्स्ट इज जेरार्ड एंड सेकंड इज इंट्रूडर. नाउ ये जो जेरार्ड है, ही इज अ प्ले राइट. कैरेक्टर स्केच आई एम टेकिंग लेटर, सो आई एम एक्सप्लेनिंग यू एट दैट टाइम. But there are only 2 characters, Jared and Intruder. Now both resembles each other and the Intruder has killed a policeman. He has already killed one policeman and now he intends to murder Jared. अब उसका ये प्लान है कि जेराड का मर्डर कर दे and then impersonate him. That means कि जेराड की आइडेंटिटी वो खुद ले ले. So that क्या होगा कि उसे मर्डर कर दिया है but now he is no more intruder. He is Jared. So उसे कोई पनिशमेंट नहीं हो. ये उसका प्लान है. Right? Now coming towards the character sketch. There are only 2 characters, Jared and the intruder. Now Jared is a playwright. Now first of all, what is playwright? A person who writes play is called playwright. So he is a playwright. He is a medium height person. उसकी हाइट न तो ज्यादा है न तो कुछ कम है, वो एक मीडियम हाइटेड पर्सन है. He is very manipulative and persuasive. Now these are a bit new words. Persuasive. What is the meaning of it? A person जो अपनी बातों में आपको ला सके, उसे कहते हैं persuasive, right? फॉर एग्जाम्पल कि आप अगर कुछ चीज करना नहीं चाहते हो बट एनी हाउ योर पेरेंट्स कन्विंस यू टू डू दैट वर्क, सो दे आर परsuasive, राइट? You also do these things, right, with your friends. So Jared was also manipulative and persuasive. This is his quality. This is a good quality. He is very cultured and educated. According to the lesson, when he speaks the dialogues, we can know that he is very educated person. Way of speaking was a cultured way. Okay. Now he was having sense of humor. जैसे हम लेसन रीड करेंगे हमें पता चलेगा कि he was very full of sense of humor. Okay, उसमें ह्यूमर ज्यादा था. Then he was smart and intelligent also. वो कैसे, जैसे इंट्रूडर का प्लान था कि जेरार्ड को वो मार डाले, बट जेरार्ड ने अपनी स्मार्टनेस से वो प्लान फ्लॉप कर दिया. तो वी कैन से दैट ही वाज वेरी स्मार्ट एंड इंटेलिजेंट. ही वाज कूल टेम्परामेंट ऑल्सो, राइट? अगर आपको पता चल रहा है कि कोई आपको मारने आया हुआ है, आपका मर्डर करने आपके घर में आया हुआ है, तो हमारा बिहेवियर चेंज हो जाता है, राइट? वी जस्ट गॉट पैनिक. बट वहां पे वो ऐसा नहीं था. ही वॉज वेरी कूल टेम्परामेंट पर्सन. उसने सोचा कि मैं कैसे उसका कोई वे ढूंढूं और उसमें से रास्ता ढूंढ के वो खुद बच गया. तो वो कूल टेम्परामेंट है, वो पैनिक नहीं कर रहा था, ना ही वो एंगर था, ना ही उसमें वो कोई फियर थी. So these are all characteristics of Jared. Understood? Now we are going towards the intruder. Now what are the qualities and disqualities? Now I am going to explain you the qualities and disqualities of intruder. Right? Quality तो उसमें खास कोई थी नहीं because he was a criminal. So all these are his disqualities or his characteristics. First was evil intention. He was having evil intention, right? उसका इंटेंशन ही गलत था. उसने ऑलरेडी एक मर्डर कर दिया था और अब वो जेरेड को मारना चाहता था, तो उसका इंटेंशन गलत था. That was evil intention. Second, he was very selfish, right? वो कुछ भी कर सकता था अपने फायदे के लिए. Third, that is he is criminal and murderer. Yes, as I told कि he already murdered a policeman and now he is going to murder Jared. That is his plan, which doesn't succeed in this lesson. So that was criminal and murderer. Fourth, he was very cruel and wicked. According to his personality, we can know that he is very
cruel and wicked person. He was very cold blooded. Now here the point. What is cold blooded? जैसे हमसे कोई गलती होती है या हम कोई चीज टूट जाती है या कुछ भी हमें गिल्ट फील होता है, राइट, किसी भी चीज के लिए, उसे ऐसा कुछ भी नहीं था. He was very cold blooded. उसे ऑलरेडी एक मर्डर कर दिया था, दूसरा मर्डर करने के लिए वो आ रहा है, बैठा है उसके घर में, फिर भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है. That shows that he was very cold blooded. He was crafty also, but one thing was that कि he was fooled by Gerard. उसने कितना भी प्लान बनाया, कितना भी कुछ कर लिया, but at the end of the lesson he became fooled by Gerard. So these are the characteristics of the intruder. Or the rehearsal. Now intruder was a criminal and he had killed a policeman. अब जो intruder है उससे पहले भी मैंने बताया जैसे कि वो एक मर्डरर है, उसे ऑलरेडी एक पुलिसमैन को मार दिया है. Now he enters Gerard's place. जब वो सारी चीजें जेरार्ड जब अपनी बैग पैक कर रहा था रिहर्सल के लिए, फॉल्स मुस्टैच थी, अदर प्रॉप्स भी थे वहां पे, उसी टाइम इंट्रूडर एंटर होता है जेरार्ड के हाउस में और पीछे से वो आता है. सो ही वांटेड टू किल जेरार्ड एंड इम्पर्सोनेट हिम. उसका इंटेंशन ये था कि वो जेरार्ड को मार डाले एंड फिर जेरार्ड की आइडेंटिटी खुद ले ले, सो दैट उसे जो पहले मर्डर किया है पुलिसमैन का उसके लिए कोई भी पनिशमेंट ना हो, राइट. सो उसका ये इंटेंशन था, विच वॉज वेरी एविल इंटेंशन. नाउ ही वॉज हैविंग अ रिवॉल्वर. अब जब वो आ रहा है, वो एक मर्डरर है, मर्डर करके आया है, तो उसके पास ऑलरेडी एक रिवॉल्वर है. एंड ही थ्रेटेन जेरार्ड कि वो जेरार्ड को अब थ्रेटन कर रहा है, डरा रहा है कि मुझे अपने बारे में सब कुछ बताओ, टेल मी एवरीथिंग अबाउट यू, राइट. सो दैट जब उसको रियलिटी में कोई पूछे कि तुम कौन हो, तो वो अपने आप को जेरार्ड प्रूव कर पाए. दैट वॉज हिज इंटेंशन. ही वॉन्ट्स टू impersonate him. Now he was having a revolver and threatened Gerard and asked him to tell everything about himself, right. Now what happens when intruder is about to shoot, मतलब जेरार्ड उसे मना कर रहा है, मतलब जेरार्ड कोई बात नहीं कर रहा है, उसके पास चीजें ऐसी है, उस टाइम कोई फोन कॉल भी आता है, बहुत सारी चीजें सीक्वेंस में ऐसी हो रही थी कि इंट्रूडर खुद नहीं समझ पा रहा था कि क्या हो रहा है, राइट. बट इंट्रूडर जब शूट करने जा रहा है जेरार्ड ने, तब जेरार्ड टेल्स हिम दैट कि ये कोई बेनिफिशियल नहीं होगा. He explains him that I am also a murderer, right? वो अपने आप को ही मर्डरर बता रहा है यहाँ पे. तो कैसे वो वॉर्न कर रहा है, जेरार्ड इंट्रूडर को वॉर्न कर रहा है कि अगर तुमने मुझे मार भी दिया तो तुम बचोगे नहीं, यू विल बी हैंड फॉर द क्राइम. अगर तुमने पुलिस का मर्डर किया है, तो अगर तुम इंट्रूडर खुद बने रहते हो तो भी तुम्हें पनिश होगी, और तुम मुझे मार भी दोगे तो तुम जेरार्ड बन भी जाओगे तो भी तुम्हें पनिश होगी, बिकॉज आई एम ऑल्सो मर्डरर, राइट. So he tells the intruder that he was also murdered and the police were searching him. So no, it was not beneficial him to take the identity of Gerard. This is what Gerard explained to the intruder, right? Now what happens? If he kills Gerard, he was sure to be hanged as he himself was Gerard. ना इंट्रूडर कन्विंस हो गया. पहले तो उसने सोचा कि ये गलत कह रहा है, बट ही कन्विंस हो गया. उसको कन्विंस होने के लिए कुछ पॉइंट्स थे जिससे वो कन्विंस हो पाए. वो पॉइंट्स ये थे कि जब वो आया, एंटर हुआ जेरार्ड के घर में, तो उसने वहां पे फॉल्स मुस्टैच देखी, प्रॉप्स देखी, हैट देखी, तो ये सारी चीजें थी. और उसी टाइम एक कॉल आया था, जेरार्ड को आया था कॉल रिहर्सल के लिए, बट ये बात इंट्रूडर को नहीं पता थी. एक कॉल आया था तो उसे यही लगा कि रियली ही इज अ मर्डरर एंड उसका कोई इन्फॉर्मर होगा और उसका कॉल आया है, राइट. तो उसने ये बिलीव कर लिया कि वॉट एवर जेरार्ड इज स्पीकिंग दैट इज ट्रूथ. ओके, ही गॉट कन्विंस्ड. जेरार्ड टोल्ड हिम टू रन. तो जेरार्ड अब ये बता रहा है कि देखो तुम बचने तो वाले नहीं हो, तो एक काम करो. वो कन्विंस कर लेते हैं कि तुम एक काम करो कि मेरी कार की चाबी लो और तुम यहाँ से भाग जाओ. ही टोल्ड हिम टू रन बाय हिज कार एंड ही पुश्ड हिम. अब वो वहां पे क्या कर रहा है कि उसे एक धक्का दे रहा है. अब ये घर था, वो प्ले राइट है, तो यहाँ पे ड्रामे के लिए सारी चीजें और सेट बना हुआ है, राइट. तो उसने पुश किया. जब वो पुश कर रहा था तो वो उसी टाइम वो रिवॉल्वर नीचे गिर जाती है. एट दैट मोमेंट हिज रिवॉल्वर फेल डाउन. रिवॉल्वर तो उसने पिक कर ली जेरार्ड ने, पर जो डोर था, इंट्रूडर को ये लगा कि डोर ओपन हो रहा है घर का, बट इट वॉज नॉट द एक्चुअल डोर ऑफ द मेन एंट्रेंस, इट वॉज अ कबोर्ड. अब वो जैसे जैसे हम झांकते हैं अंदर के क्या हो रहा है, समथिंग डिफरेंट उसे दिखा, तो वो देख रहा था. और एट द सेम मोमेंट जेरार्ड ने उसे पुश किया. जैसे ही उसने पुश किया और उसने जेरार्ड ने दरवाजा बाहर से
बंद कर दिया और उसने रिवॉल्वर अपने पास रख ली और फिर वो अपने फ्रेंड को कॉल करता है। इन्फॉर्मर जो समझ रहा था वो इन्फॉर्मर तो था नहीं, वो जेरार्ड का फ्रेंड ही था। तो जेरार्ड उसे फोन कर रहा है एंड ही टेल्स हिम टू कॉल द इन्फॉर्म द पुलिस। वो बता रहा है, सर्जन वर्ड यूज हुआ है बुक में, सर्जन दैट मीन्स पुलिस। तो वो बोल रहा है कि पुलिस को कॉल करो कि यहाँ पे मर्डरर है, और वैसे करके उसने ओवरविट कर दिया इंट्रूडर को। तो एट द एंड क्या हुआ कि जेरार्ड अपनी ही कार लेके रिहर्सल के लिए चला गया और इंट्रूडर कबर्ड में बंद है। नाउ पुलिस विल कम एंड अरेस्ट हिम। दिस इज द हैप्पी एंडिंग। ही वाज वेरी विटी पर्सन, जेरार्ड वाज वेरी विटी, so he overwitted the intruder. Now coming towards the end of the story, and that is the message. Whatever we learn, we always get something to learn, right? We always get a message from it. Here the message of the story that it conveys the message that one can overcome difficult situations by presence of mind. Panic and fear just tend to add the problems, not to solve them, right? So कोई भी situation को presence of mind से आप handle करोगे तो वो problem को आप solve कर पाते हो, right? Just for example, if you are in house and एकदम से earthquake आता है, then what happened? Some people get panic, right? And they just they have fear and they can't do anything and they can't save themselves sometimes, right? But some people use their mind and using presence of mind, they just get out of the house and they go to the open place and they save themselves, right? The presence of mind is very necessary. In this story also, Gerard used his presence of mind and he saved himself. What would happen if he would have been panic? अगर वो पैनिक करता तो क्या होता? Intruder would have killed him, right? And he would have lost his life. But this thing didn't happen due to the presence of mind. So this is the message of the story.